हेलो एवरीवन। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आजकल सर्दी जुकाम का बहुत ज़्यादा मौसम चल रहा है। हर तीसरा व्यक्ति जुकाम से पीड़ित है। जब आप कफ की वजह से सांस ना ले पा रहे हों तब आप इस नुस्खे को आजमा कर देखें। इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी सेंधा नमक और घी की। अगर गाय का शुद्ध देसी घी मिल जाए तो और अच्छी बात है। 2 से 3 चम्मच के लगभग घी लेंगे हम। और अगर घी गाय का हो तो और ज़्यादा अच्छा है। अब इसमें हम 2 से 3 चम्मच देसी घी लेकर उसमें हम चौथाई चम्मच सेंधा नमक मिक्स करेंगे और इसको गैस के ऊपर रख के थोड़ा सा गुनगुना कर लेंगे। और इस नुस्खे को हमें सुबह खाली पेट यूज करना है। ये खाली पेट में बहुत ज़्यादा 100% कामयाब होता है। इसके बाद कफ पतला होकर शरीर में से निकलने लगता है तो ये सांस लेने में बहुत आराम पड़ जाता है। पहले इसको गुनगुना करके उंगली से छूकर देख लें कि कहीं ज़्यादा गर्म तो नहीं है। और उसके बाद इसको गुनगुना ही मरीज़ की पसलियों में और रीढ़ की हड्डी में और आगे पीछे की पसलियों में अप्लाई करें। गर्दन और कंधों में भी अप्लाई करें और ज़्यादा नमक हाथ में ना आने दें। सिर्फ घी का ही इस्तेमाल करें। इसके बाद 15 से 20 मिनट तक मरीज़ को कपड़े से ढक दें। हल्का कंबल या चादर से मरीज़ को ज़रूर ढकें। 2 से 3 बार अप्लाई करने के बाद आप इसका असर खुद महसूस करेंगे। इसे लगाने के 1 घंटे पहले तक मरीज़ ने कुछ खाया पिया ना हो तो ये बहुत ज़्यादा असरकारक होता है। इसे दिन में 2 से 3 बार अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद मरीज़ का कफ पिघलने लगता है और उसको सांस लेने में बहुत आसानी हो जाती है। तो इसे यूज करें और इसके फ़ायदे नुकसान के बारे में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।